This is राधिका कौर विद द सेशन नंबर 8 ऑफ योर चैप्टर डाइवर्सिटी इन लिविंग ऑर्गेनिज्म। तो अभी हम यहाँ पे सेशन नंबर 8 डिस्कस करने वाले हैं, इन विच वी आर आल्सो गोना डिस्कस अबाउट किंगडम एनिमेलिया। यहाँ पे हम किंगडम एनिमेलिया का सेट नंबर 3 डिस्कस करने वाले हैं, इन विच वी आर गोना डिस्कस अबाउट फर्स्ट नेमाटोडा। तो हम फर्स्ट हम यहाँ पे नेमाटोडा के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। नेमाटोडा जो होते हैं वो क्या होते हैं, थ्रेड वर्म्स बोलते हैं हमें, क्लियर। जो नेमाटोडा होते हैं वो जितने भी हमारे थ्रेड वर्म्स होते हैं वो नेमाटोडा के कैटेगरी में आते हैं। These are triploblastic cylindrical worms having pseudocolumn, that is no true column. इनमें जो कॉलम होता है वो ट्रू कॉलम प्रेजेंट नहीं होता है, इनको से ऐसा दिखता है कि इनमें कॉलम प्रेजेंट है, बट जो इनका कॉलम होता है वो ट्रू कॉलम नहीं होता, वो pseudocolum होता है, क्लियर। सो व्हाट यू हैव टू रिमेम्बर दैट दीज आर triploblastic cylindrical worms having pseudocolum. Their body is bilaterally symmetrical. इनकी बॉडी जो होती है bilateral symmetry की होती है, ना कि radial symmetry की, clear? That nematoda are those substances, those animals which are triploblastic cylindrical worms having pseudocolum, and these body, I mean to say their body is bilaterally symmetrical. Also, they are known as thread worms. And these free living animals live in soil or water. Most of others are parasitic, having organ system level of organization and elastic cuticle on the outside surface. ये जो होते हैं ये free living animals होते हैं जो कि soil में और water में रहते हैं, clear? जो nematoda होते हैं वो free living animals होते हैं जो या तो soil में मिलेंगे आपको या water में मिलेंगे. Most of others are parasitic. Almost ये parasitic होते हैं. Obviously, जो parasitic होते हैं वो क्या करते हैं, they produce disease in the host, वो host में disease production कर देते हैं. Having organ system level of organization, इनमें organ system level of organization present रहती है and elastic cuticle on the outside surface, और जिनका outside जो surface होता है उसमें elastical cuticle present रहते हैं, clear? जो इनकी outer membrane होती है वो elastic की बनी होती है, elasticity होती है उसमें. So the thing is, ये free living animals होते हैं जो soil और water में मिल सकते हैं, ये parasitic होते हैं, that is जो host हैं उनको disease create कर सकते हैं, ये इनमें organ system level of organization present होता है और इनमें elastic cuticle present होती है on the outside surface, clear? That these are free living animals live in soil or water. Most of others are parasitic, having organ system level of organization and elastic cuticle on the outside surface. And these are called roundworm because they appear circular in cross section and are unsegmented. ये जो हमारे substances होते हैं, ये जो animals होते हैं, इन्हें हम roundworm भी कह सकते हैं, क्यों? क्योंकि ये circular cross section के होते हैं. They appear circular in cross section. ये cross section में circular दिखते हैं और unsegmented होते हैं. इनके सर्कुलर क्रॉस सेक्शन होने की वजह से और अनसेगमेंटेड होने की वजह से हम इन्हें राउंड वर्म कह सकते हैं। सो द क्वेश्चन अराइजेस, व्हाई आर नेमाटोडा आर कॉल्ड राउंड वर्म्स? बिकॉज़ दे अपीयर सर्कुलर इन क्रॉस सेक्शन एंड आर अनसेगमेंटेड, क्लियर। दे आर टिश्यूज बट नो रियल ऑर्गन्स इज प्रेजेंट। ये टिश्यूज तो होते हैं लेकिन इनमें कोई भी रियल ऑर्गन प्रेजेंट नहीं रहता। Their digestive system consists of mouth and anus. इनका जो digestive system होता है उसमें mouth and anus दोनों ही available होते हैं. So what you have to remember that nematoda are called roundworms because they appear circular cross section and are unsegmented. They are tissues but no real organs is present. Their digestive system consists of mouth and anus. Also, they do not possess respiratory and circulatory systems. जो नेमाटोड्स होते हैं उनमें सर्कुलेटरी और रेस्पिरेटरी सिस्टम नहीं होता, दैट इज इनमें जो एयर है, दैट इज जो ऑक्सीजन है, CO2 है, उनका कोई भी एक्सचेंज नहीं होता, क्योंकि इनमें कोई रेस्पिरेटरी या सर्कुलेटरी सिस्टम प्रेजेंट नहीं होता। इन दिस एनिमल्स सेक्सेस आर सेपरेटेड, इनमें जो सेक्सेस रहते हैं वो सेपरेटेड रहते हैं, दैट इज ये यूनिसेक्सुअल होते हैं। एग्जाम्पल के लिए एस्कैरिस, दैट इज राउंड वर्म्स हुए, हुक वर्म्स हुए, पेन वर्म्स हुए of humans, these are all the examples of nematodes. यहाँ पे आप देख सकते हो एस्कैरिस मेल फीमेल एस्कैरिस ये गिवन है, ठीक है। यहाँ पे आपको व्यूचेरिया के एग्जाम्पल गिवन है, तो ये सब क्या हो, ये नेमाटोडा के एग्जाम्पल्स हो गए। The main thing is that nematodes do not possess respiratory and circulatory system, and in these animals sexes are separated.
हमने नेमाटोडास के बारे में डिस्कस कर लिया। नाउ वी हैव टू डिस्कस अबाउट एनिलिडा। एनिलिडा वो एनिमल्स होते हैं जो रिंग फॉर्म में रिप्रेजेंट रहते हैं, इनको रिंग फॉर्म एनिमल्स भी बोल सकते हैं। दीज आर ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स हैविंग बायलेटरल सिमेट्रिकल इलोंगेटेड वर्मीफॉर्म सिलेंड्रिकल और डॉर्सोवेंट्रली फ्लैटर्ड बॉडी। ये कौन से होते हैं? पहले ये ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, क्लियर। ये ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स होते हैं जिनमें बायलेटरल सिमेट्रिकल और इलोंगेटेड वर्मीफॉर्म बॉडी प्रेजेंट रहती है। मतलब यू हैव टू गेट इट वन बाय वन। फर्स्ट ये ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स होते हैं, सेकेंड इनमें बायलेटरल सिमेट्री प्रेजेंट होती है, ये इलोंगेटेड होते हैं, वर्मीफॉर्म बॉडी होती है इनकी, सिलेंड्रिकल बॉडी होती है और डॉर्सोवेंट्रली फ्लैटेंड बॉडी होती है। डॉर्सोवेंट्रली फ्लैटेंड बॉडी का मतलब इनकी जो बॉडी बॉडी होती है वो बैक से एब्डोमेन तक फ्लैटेंड रहती है, क्लियर। जिन सब एनिमल्स की बॉडी बैक टू एब्डोमेन फ्लैटेंड रहती है उन्हें हम डॉर्सोवेंट्रली फ्लैटेंड सबस्टेंसेस और डॉर्सोवेंट्रली फ्लैटेंड एनिमल्स बोल सकते हैं, क्लियर। तो एनिलिडा की क्या क्या प्रॉपर्टीज हो गई? These are triploblastic animals having bilateral, symmetrical, elongated, vermiform, cylindrical or dorsoventrally flattened body. And some are free living in soil or water. जो कुछ होते हैं जो free living रहते हैं, I mean to say free रहते हैं, soils में present रहते हैं, water में present रहते हैं, while some are parasitic in nature. लेकिन कुछ जो होते हैं वो nature में parasitic होते हैं and can have varied habitats of fresh or marine water. कुछ जो होते हैं वो फ्री होते हैं और सॉइल वाटर में मिल जाएंगे, जबकि कुछ होते हैं जो पैरासिटिक रहते हैं वो मैरीन और फ्रेश वाटर में मिल सकते हैं। एनिलिड्स आर द फर्स्ट एनिमल्स टू डेवलप ट्रू बॉडी कैविटी। जो एनिलिड्स हैं वो फर्स्ट एनिमल्स थे जिनमें ट्रू बॉडी कैविटी मिल जाती है, क्लियर। दैट एनिलिड्स आर द फर्स्ट एनिमल्स टू डेवलप ट्रू बॉडी कैविटी। ऑल्सो डाइजेस्टिव सिस्टम ऑफ दीज एनिमल्स इज वेल डेवलप्ड। जो एनिलिड्स होते हैं उनका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो वेल डेवलप्ड है। देयर एलिमेंट्री कैनाल इज ट्यूब लाइक कंप्लीट एंड एक्सटेंड्स स्ट्रेट फ्रॉम माउथ टू एनस। इनकी जो एलिमेंट्री कैनाल रहती है वो ट्यूब लाइक रहती है, कंप्लीट है और वो स्ट्रेटली एक्सटेंडेड है फ्रॉम माउथ टू एनस। वो माउथ से एनस तक कंप्लीटली स्ट्रेटेड है। सो व्हाट यू हैव टू रिमेंबर दैट इन एनिलिड्स डाइजेस्टिव सिस्टम ऑफ एनिमल्स इज वेल डेवलप्ड and the alimentary canal is tube like complete and extends straight over the mouth to the anus, and the extensive organ differentiation, there is a extensive organ differentiation. Inme jo organ differentiation hota hai wo kafi extensive hota hai. They respire through skin, ye skin ke through respire kar sakte hai, jabki nematodes jo the wo respiration ka process mein nahi hota tha, जबकि जो एनिलिड्स हैं वो स्किन के थ्रू रेस्पायर कर सकते हैं। एक्सक्रीशन इन दीज एनिमल्स इज डन बाय सेगमेंटल नेफ्रिडिया। और इन जो ये वाले जो एनिमल्स हैं, जो एनिलिड्स हैं, उनमें एक्सक्रीशन कैसे होता है? एक्सक्रीशन इन दीज एनिमल्स इज डन बाय सेगमेंटल नेफ्रिडिया। सो व्हाट यू हैव टू लर्न दैट देयर इज एक्सटेंसिव ऑर्गन डिफरेंशिएशन, दे रेस्पायर थ्रू स्किन। एक्सक्रीशन इन दीज एनिमल्स इज डन बाय सेगमेंटल नेफ्रिडिया। Also, their nervous system consists of a dorsal brain and lateral nerves in each body segment. इनका जो nervous system रहता है उसमें dorsal brain present रहता है, और जो ये substances होते हैं, ये जो animals होते हैं, इनमें lateral nerves present रहते हैं in each body segment. इनके हर body segment में nerves present रहते हैं. Locomotion is done with the segmentally arranged paired lateral appendages. इसमें भी क्या होते हैं? जो lateral पेयर्ड लेटरल अपेंडिजेस प्रेजेंट रहते हैं जिनके थ्रू इनमें लोकोमोशन इजीली हो जाता है। एग्जांपल के लिए हमारे सैंडवर्म हुए, अर्थवर्म हुए, ये सब किसकी फैमिली से आते हैं? ये सब एनिलिडा की फैमिली से आते हैं। अब आप देख सकते हो नेरिस, अर्थवर्म, लीच, ये सब क्या है? ये एनिलिडास ही है। सो व्हाट यू हैव टू रिमेंबर दैट देयर नर्वस सिस्टम कंसिस्ट ऑफ अ डॉर्सल ब्रेन एंड लेटरल नर्व्स इन ईच बॉडी सेगमेंट। Locomotion is done with a segmentally arranged pair lateral appendages, and the examples of Annelida are sandworm, earthworm, etc. Clear? So that was all about Annelida. Now we have to understand about Arthropoda. अभी हमने Nematoda के बारे में study कर लिया, Annelida के बारे में discuss कर लिया. Now we are going to discuss about Arthropoda. तो Arthropoda क्या होते हैं? These are triploblastic, bilateral, symmetrical, and segmented animals. ये कैसे रहते हैं? पहले तो ये ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, बायलेटरल होते हैं,
आई मीन टू से बायलेटरल सिमेट्री इनमें प्रेजेंट रहती है और ये सेगमेंटेड एनिमल्स रहते हैं। बॉडी सेगमेंट आर ग्रुप इन टू टू रीजन्स। इनमें जो बॉडी सेगमेंट होते हैं वो दो रीजन्स में ग्रुप रहता है। पहला आता है हमारा सिफेलोथ्रोक्स, क्लियर। पहला आता है सिफेलोथ्रोक्स। सिफेलोथ्रोक्स का मतलब होता है कि हेड एंड थ्रोक्स टुगेदर एंड एब्डोमन, आई मीन टू से उसमें हेड और थ्रोक्स एक रीजन में आ गए और एब्डोमन थर्ड रीजन में आ गया, सॉरी सेकेंड रीजन में। सिफेलोथ्रोक्स में क्या होगा, हेड एंड थ्रोक्स का एक रीजन बन गया और एब्डोमन का सेकेंड रीजन बन गया, दैट इज इनमें दो रीजन प्रेजेंट होते हैं। जबकि सेकेंड आता है हमारा थ्री रीजन वाला, थ्री रीजन में हेड थ्रोक्स एंड एब्डोमन तीनों डिफरेंट डिफरेंट प्रेजेंट रहते हैं। So what you have to remember that arthropods are the diploblastic, bilateral, symmetrical and segmented animals. Body segments are grouped into two regions, that is cephalothrox, head and throx together and abdomen, or three regions, that is head, throx and abdomen. So the next thing is that anterior part of the body forms a distinct head bearing senses, organs and brain. इनके जो anterior parts होते हैं body के वो distinct head फॉर्म करते हैं, बियरिंग सेंस ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं और ब्रेन भी इनमें प्रेजेंट रहता है। इट कंसिस्ट्स ऑफ इम्परमिएबल एक्सोस्केलेटन। इनमें इम्परमिएबल एक्सोस्केलेटन प्रेजेंट होता है जो कि लाइट वेटेड होता है, विच इज लाइट वेटेड, टफ एंड कंपोज्ड ऑफ स्ट्रक्चरल पॉलीसेकेराइड कॉल्ड च्यूटिन, जो किससे मिलके बना होता है, स्ट्रक्चरल पॉलीसेकेराइड से मिलके बना होता है, जिसे हम च्यूटिन बोलते हैं, क्लियर। सो व्हाट यू हैव टू रिमेंबर दैट एंटीरियर पार्ट ऑफ बॉडी forms a distinct head bearing sense organs and brain. It consists of impermeable exoskeleton which is lightweighted, tough and composed of structural polysaccharide called chitin, clear. Also muscular system with exoskeleton for attachment is present and cilia are absent. इनमें जो क्या होता है, इनमें क्या होता है, जो muscular system है exoskeleton के साथ present रहता है attachment के लिए, एंड जो सीलिया होते हैं वो एब्सेंट रहते हैं। बॉडी सेगमेंट ऑफ दीस एनिमल्स यूजुअली वियर स्पेयर लेटरल एंड जॉइंट लेग्स फॉर और अपेंडेजेस। इनके जो बॉडी सेगमेंट्स होते हैं इन एनिमल्स के, उनमें लेटरल और जॉइंट लेग्स प्रेजेंट रहते हैं और अपेंडेजेस भी प्रेजेंट रहते हैं, क्लियर। दैट मस्कुलर सिस्टम विद एक्सोस्केलेटन फॉर अटैचमेंट इज प्रेजेंट एंड सीलिया आर एब्सेंट। Body segment of these animals usually bear spared lateral and joint legs or appendages. Also, body cavity is filled with blood. इनकी जो body cavity रहती है, वो blood से filled रहती है. That is hemocoelic. इनकी जो body होती है, वो hemocoelic होती है. It's just hard to pronunciate sometimes these words actually, but you have to remember that and I have to tell you the correct pronunciation. सो द बॉडी कैविटी इज फिल्ड विद ब्लड। इनकी जो बॉडी कैविटी होती है वो ब्लड से फिल्ड रहती है, जिसे हम बोल सकते हैं हीमोकोएलिक, एंड हैव ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम, और इनमें ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम प्रेजेंट होता है। सो द ब्लड डज नॉट फ्लो इन द ब्लड वेसल्स, इसीलिए जिन इनका ब्लड है वो ब्लड वेसल्स में फ्लो नहीं करता, क्लियर। दैट बॉडी कैविटी इज फिल्ड विद ब्लड एंड हैव ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम, सो द ब्लड डज नॉट फ्लो इन द ब्लड वेसल्स। एक्सक्रीशन टेक्स प्लेस बाय मालपिगिनल ट्यूब्स। जो एक्सक्रीशन है वो मालपिगनियस ट्यूबल्स से होता है, जो इंसेक्ट्स हैं उनमें, और ग्रीन ग्लैंड्स में होता है इन क्रैब्स एंड प्रॉन्स, क्लियर। जो क्रैब्स हैं प्रॉन्स हैं उनमें ग्रीन ग्लैंड्स के थ्रू एक्सक्रीशन होता है, जबकि इंसेक्ट्स हैं उनमें मालपिगनियन ट्यूबल्स के थ्रू एक्सक्रीशन हो जाता है। ऑल्सो इन मैनी आर्थ्रोपोड्स कंपाउंड आईज आर प्रेजेंट विद मोसिक विजन। जो काफी सारे आर्थ्रोपोड्स ऐसे भी हैं जिनमें आईज प्रेजेंट रहती हैं विद मोसिक विजन। एंड फर्टिलाइजेशन इज यूजली इंटरनल। जो हमारे आर्थ्रोपोड्स हैं उनमें फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है, ओविपोरस होता है और विद मेटामोसेक्सिस, और मेटामोसेक्सिस के थ्रू होता है, आर यूजली सेपरेटेड बाय गिल्स, एयर ट्यूब्स और बुकलम्स, क्लियर। इनमें जो फर्टिलाइजेशन होता है वो इंटरनल होता है, ओविपोरस होता है और विद मेटामोसेक्सिस आर यूजली सेपरेटेड बाय गिल्स, एयर ट्यूब्स और बुकलम्स, क्लियर। एग्जाम्पल के लिए हमारे जितने भी पेरिफिटस हैं, प्लेमोन है, स्पाइडर, कैंसर, हाउस फ्लाइज, सिल्वर फिश, बटरफ्लाइज, ये सब किस में आते हैं, ये हमारे आर्थ्रोपोड्स में आते हैं, क्लियर। सो इट्स अ टाइम फॉर चैलेंजिंग क्वेश्चन मार्क एंड टुडेज क्वेश्चन इज लिस्ट टू डिस्टिंग्विश फीचर्स बिटवीन एनिलिड्स एंड आर्थ्रोपोड्स। मैंने अभी आपको एनिलिड्स और आर्थ्रोपोड्स दोनों के ही कैरेक्टरिस्टिक्स कराए। Now you have to list two distinguished features between annelids and arthropods. By the way, your time to start now.
1, 2, 3, 4, 5. Time's up. So have you answered this in your mind? Let's check out. Actually, arthropods have joint legs. जो arthropods होते हैं उनमें joint legs present होते हैं. Annelids do not have this. जबकि annelids में joint legs present नहीं होते. Clear? That arthropods have joint legs, but annelids do not have this. Arthropods have their coelomic cavity filled with blood. Annelids do not possess this. जो arthropods होते हैं उसमें coelomic cavity present रहती है जिनमें blood present रहता है, जबकि जो annelids होते हैं उनमें ये नहीं होती. So there are the differences between arthropods and annelids. First, arthropods have joint legs and annelids do not have these. And arthropods have their coelomic cavity filled with blood while annelids do not possess this. So what did we learn today? आज हमने जो Animalia kingdom है उसका set number 3 करा, in which we have discussed about Nematoda, annelids and arthropods. In next session, we are going to discuss about kingdom Animalia, obviously set 4. Till then, good luck.